तो हेलो दोस्तों, ये है मेरा फास्ट टेक की वीडियो। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना पड़ जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको प्रेस करना पड़ेगा। उसके बाद ऑल बेल आइकन को दबाना पड़ेगा। तो दोस्तों चलते हैं मेरे वीडियो की तरफ। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैं ये लिंक दे दूंगा। उसके बाद आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, वो लिंक में दबाना पड़ेगा। उसके बाद रीडायरेक्ट कर देगा आपको प्ले स्टोर पे आपको इस ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा। उसके बाद डाउनलोड होने के बाद उसके बाद आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, ओपन के बटन पर टैप करना पड़ेगा। उसके बाद जो ओपन हो रहा है वॉच एंड अर्न उसके बाद आप लोग को एलो कर देना पड़ेगा। उसके बाद आप लोग को क्या करना पड़ेगा, रजिस्टर करना पड़ेगा। जो भी आपके पास ईमेल है उस ईमेल को टाइप करना पड़ेगा। उसके बाद सेंड करना पड़ेगा। सेंड करने के बाद जो वेरीफाई होगा, जो जिस ईमेल दिया आप लोगों को दिया है उस ईमेल पे एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा। वो कैसा है मैं आप लोग को दिखाता हूँ। तो दोस्तों इस तरह से एक कोड आएगा, आ जाएगा। इसमें 4 संख्या की एक कोड है। इस कोड को आपको उस ऐप पर फिलअप करना पड़ेगा। उसके बाद हम लोग को क्या करना पड़ेगा, जो कोड है 0861 इसमें फिलअप कर देना पड़ेगा। तो मैं फिलअप कर देता हूँ। उसके बाद वेरीफाई कर देना पड़ेगा। उसके बाद एक रेफर कोड देना पड़ेगा। वो रेफर कोड मैं देता हूँ, आप लोगों को इस रेफर कोड को देना। उसके बाद आप लोगों को 50 कॉइन और भी मिलेगा। तो मैं देता हूँ। तो जो कोड है वो है स्मॉल लेटर में A0 स्मॉल लेटर में BNY। उसके बाद आप लोग को सबमिट करना पड़ेगा। तो दोस्तों आप लोगों को 300 कॉइन दे दिया गया है। उसके बाद आप लोग को क्या करना पड़ेगा, उसके बाद आप लोग को तो दोस्तों यहाँ पर जो 3 डॉट का बटन है उस पर टैप करना पड़ेगा। उसके बाद आप लोग को ऑफर स्पिन और आर्म में आप लोग को क्या करना पड़ेगा, ऐसे स्पिनर पर टैप करना पड़ेगा। उसके बाद रीडायरेक्ट करेगा स्पिन पर। तो चलो देखते हैं क्या आता है। मेरा नेट थोड़ा स्लो है, तो चलो आ गया है। तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, तो जो प्ले का बटन है उसमें टैप करना पड़ेगा। उसके बाद टैप करना पड़ेगा। देखता हूँ मेरे क्या आता है। थोड़ा सा रुकने वाला है, मुझे लगता है मुझे 60। तो दोस्तों मुझे 70 कॉइन मिला है। तो आप लोगों को भी तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी इनकम की सोर्स है, जैसे वॉच एंड अर्न। उसके बाद इनवाइट अर्न भी है। आप लोगों को इनवाइट आप लोगों को 50 कॉइन करके मिलेगा। तो दोस्तों चलते हैं मेरे वॉलेट पे 370 कॉइन है। तो पे आउट के बटन पर टैप करने के लिए बोल रहा है। तो 500 कॉइन होने पर तो दोस्तों 5000 होने पर रिडीम लगेगा। तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, अपने दोस्तों को रेफर करना पड़ेगा। और स्पिन और अर्न में आप लोगों को स्पिन और अर्न के तो दोस्तों फिर से आप लोग स्पिन और अर्न कर सकते हैं। स्पिन करके बहुत सारी कॉइन आप अर्न कर सकते हैं। 5000 कॉइन
जल्दी से आप लोगों को हो जाएगा।